So, hello everyone, welcome to my YouTube channel AP Classes. So, today we are going to discuss some problems of previous year questions of JEE Mains 2020, okay, which is based on the optics. Now, so subscribe and share my YouTube channel. So, let's start. My first question is that the relative permeability and permittivity of a given liquid is given, that is, epsilon R is equal to 3. And mu r is equal to 4 by 3. Now we have to find out the critical angle. Now what is critical angle? Critical angle is the angle at which when a light incident on a interface traveling from a denser to rarer medium, then it bounces back into the same medium. Okay, that is the condition for total internal reflection. Now, as I had already taught in the previous class that the relation between critical angle and refractive index is this. N is the refractive index. So firstly we have to find out the refractive index. Okay, now remember, whenever the permeability and permittivity is given, then the refractive index is simply given by this relation. N is equal to 1 upon under root mu r epsilon r, which is equal to 1 upon under root mu r is what, 4 by 3. And this is 3, so we get 1 by 2. Now put this value here, so theta c, which is a critical angle, equal to sine inverse 1 by 2, we get 30 degree. So that is the answer. Now, question number 2. Our next question is that the magnification of a telescope is given. The length of the telescope is given. We have to find out the objective focal length and eyepiece focal length. Magnification is given, which is equal to 5. Length of focal length is given, that is 60. So we have to find out the FA and FO. Now, length of the telescope is nothing but FO plus FE, which is equal to 60. Okay, and magnification is nothing but FO upon FP, which is equal to 5. This implies FO is what, 5 FP. Put the value here. Okay, so put the value here, FO is equal to 5 FP plus plus FE is equal to 60. So FE is what, 10, 6 FE, 10 centimeter. So FO is what, 50 centimeter. Put this value here. It means that the objective has larger focal length than eyepiece lens, but in case of compound microscope, we have objective has short focal length comparison to eyepiece. That is the difference between compound microscope and the what, telescope. So this is the problem. Now move to the next question. Now next question is a graph based question. Question number 3, we have to find out that which graph is best suited for a given condition. The condition is that we have to find out the graph between the magnification and the object distance for a concave mirror, that is m versus object distance x. There are 4 graphs given. One is this magnification x f 2f. Second graph is what? This is magnification, this is x, f, 2f. Third graph is what? Like this. This is f, 2f, magnification, x. And fourth one is what? Magnification. X like this, F 2. So these are the 4 conditions for the, now the condition is that this question is for concave mirror. The condition is that the object has to move from the pole of the concave mirror. So we know the formula of, that is mirror formula, 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U. Now जैसे आप ग्राफ में देखोगे ना, दो वैल्यूज दिए हुए हैं f और 2f,
हम एफ और टू एफ पे कंडीशंस फाइंड आउट करते हैं। एफ पे जब फोकल लेंथ पे कोई ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो इमेज कहाँ बनता है? इन्फिनिटी पे। मीन्स वी हमें कहाँ मिल गया? इन्फिनिटी। वी इन्फिनिटी मिला तो मैग्निफिकेशन का क्या फॉर्मूला होता है ये बताओ? वी वाई यू, ये भी इन्फिनिटी होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि इन सब ग्राफ में से एफ पे कोई ऐसा ग्राफ है जिसमें मैग्निफिकेशन इन्फिनिटी जाता हो? ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। एक ये ग्राफ बच रहा है, देखो एफ पे क्या हो रहा है, इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है। तो सिंपली एक ही कंडीशन से आप ये ऑप्शन चेक कर सकते हो। अगला कंडीशन भी देख सकते हो, टू एफ पे क्या होता है, एम सॉरी एक्स इज इक्वल टू टू एफ पे क्या होगा? जब ऑब्जेक्ट जो है टू एफ पे रखा गया हो तो इमेज भी जो है टू एफ पे ही बनता है, सेम साइज का बट इन्वर्टेड। मीन्स वी जो होगा वो माइनस टू एफ होगा, तो जो मैग्निफिकेशन होगा वो माइनस वन होगा। इसका मतलब क्या होगा कि जो मैग्निफिकेशन पहले इन्फिनिटी था, जैसे जैसे दूर हो रहा है ऑब्जेक्ट मैग्निफिकेशन घट रहा है। तो देखो तो ये ग्राफ वहीं शो कर रहा है ना, ठीक है। तो दिस इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, केम इन 2020। नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन। द क्वेश्चन इज दैट गिवन अ कंटेनर कंटेनिंग टू लिक्विड, वन हैविंग सम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एंड अनदर हैव सम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द अपेरेंट डेप्थ ऑफ द बॉटम ऑफ द वेसल। लेट्स सपोज दिस इज अ कंटेनर, नाउ इट इज फिल्ड विथ, इट्स हाइट इज 2a। नाउ हाफ ऑफ द कंटेनर इज फिल्ड विथ लिक्विड हैविंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट टू, एंड अदर हाफ इज फिल्ड विथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू रूट टू। वी हैव टू फाइंड आउट द अपेरेंट डेप्थ ऑफ द बॉटम ऑफ द वेसल। अब जैसे एक रिफ्लेक्शन का एक फिनोमिना होता है, जब भी एक कंटेनर है, मान लो ये लिक्विड वाटर है या यहाँ पे क्वाइन रखा गया है, ठीक है। अब होता क्या है कि ये नॉर्मल हो गया, क्वाइन से जब लाइटनेस जाती है ना, और यहाँ से अगर हम देख रहे हैं इस चीज़ को, ठीक है, तो हमें जो है क्वाइन जो है यहाँ पे दिखाई देता है। ध्यान दिए होगा कभी भी पानी में आप एक पेन को या किसी भी चीज़ को देखोगे ना, तो वो एक्चुअल सरफेस से थोड़ा उठा हुआ दिखाई देता है ड्यू टू रिफ्रैक्शन। तो वहीं पूछ रहा है कि जब हम अगर हम यहाँ से चीज़ को देख रहे हैं, अगर यहाँ से देखेंगे तो ये बॉटम वाला सर्फेस कितना ऊपर हमें दिखाई देगा, कितना उसका अपेरेंट डेप्थ होगा। सो आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन प्रीवियस क्लास दैट दी refractive index is equal to what? real depth upon apparent depth. So apparent depth is what? Apparent depth is nothing but real depth upon the refractive index. Remember, whenever the question given in this type, that is there are वेरियस लिक्विड विच आर इमिसिबल, ये दिस टू लिक्विड आर इमिसिबल, दैट इज ये मिल नहीं सकते एक दूसरे में, एक और यहाँ पे एक सेक्शन बना देगा, वहाँ पे भी कहेगा कि एक और लिक्विड है। यू हैव टू फाइंड आउट दी अपेरेंट डेप्थ। तो कैसे निकालोगे? सिंपली आप क्या करोगे, इंडिविजुअल का अपेरेंट डेप्थ करके जोड़ दोगे, ठीक है। तो पहले वाले के लिए अगर हम टोटल देखें, पहले वाले के लिए अपेरेंट डेप्थ कितना होगा, पहले वाले के लिए तो क्या होगा, रियल डेप्थ कितना है, एच रिफ्रेक्टिव इंडेक्स रूट टू, पहले वाले के लिए खत्म। दूसरे वाले के लिए, ये वाले पोर्शन के लिए अपेरेंट डेप्थ कितना है, एच, और कितना है, टू रूट टू। सो जो एक्चुअल अपेरेंट डेप्थ होगा इस बॉटम का वो कितना हो जाएगा, डी डैश इज वॉट, डी वन प्लस डी टू विच इज इक्वल टू एच अपॉन रूट टू प्लस एच अपॉन टू रूट टू विच इज इक्वल टू एच बाई रूट टू, कॉमन कर लो, वन प्लस वन बाई टू दैट इज थ्री एच अपॉन रूट टू या थ्री रूट टू एच अपॉन फोर, दैट इज द अपेरेंट डेप्थ। ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन द डिफ्रैक्शन, क्वेश्चन नंबर 5। द गिवन इज दैट, द गिवन दैट अ लाइट ऑफ वेवलेंथ 6000 टू 10⁻¹⁸ सेंटीमीटर नो अंडरगो अ डिफ्रैक्शन थ्रू अ सिंगल स्लिट। नाउ द सेकेंड डिफ्रैक्शन मिनिमा ऑब्टेन्ड एट 60 डिग्री, सो यू हैव टू फाइंड आउट द फर्स्ट डिफ्रैक्शन मिनिमा। वेवलेंथ दिया हुआ है कितना है, सिक्स
थाउजेंड इंटू 10^-8 सेंटीमीटर, और जो सेकेंड मिनिमा बन रहा है वो 60 डिग्री पे बन रहा है. सो यू हैव टू फाइंड आउट. नाउ इन डिफ्रेक्शन, एज आई हैड ऑलरेडी टोल्ड इन द क्लास, इज दैट द कंडीशन फॉर मिनिमा इज नथिंग बट दिस. ए साइन थीटा इज वॉट? एल लैम्डा. नाउ फॉर सेकेंड, गिवन दैट सेकेंड डिफ्रेक्शन मिनिमा मीन्स एन इक्वल टू टू के लिए कंडीशन दी हुई, वो क्या है? ए साइन थीटा टू इज वॉट? n is equal to 2, then 2 lambda. Now, a sin theta 2 is what? Sin 60 degree. तो ये मतलब क्या हो गया? 60 degree. Sin 60 is what? Root 3 by 2, which is equal to 2 lambda. So, lambda by a is what? Root 3 by 4. A is nothing but the aperture size. So, we have to find out the first minima. First minima के लिए n इज इक्वल टू 1 होगा, और n इक्वल टू 1 के लिए क्या हो जाएगा? a sin theta इज इक्वल टू lambda, then okay, then sin theta इज what? lambda by a, और lambda by a की वैल्यू है हमारे पास root 3 by 4, then theta इज what? sin inverse root 3 by 4, which came out to be approx 25 degree. Okay, now अब ये देख सकते हो, ये आपके प्रीवियस क्वेश्चन है, कितने सिंपल क्वेश्चन है. क्वेश्चन नंबर ये लास्ट क्वेश्चन होगा इस लेक्चर का. गिवन दैट, ये पोलराइजेशन से क्वेश्चन है. गिवन दैट द इंटेंसिटी ऑब्टेन्ड एट एनालाइजर इज ओनली 10% ऑफ द ओरिजिनल इंटेंसिटी. मतलब क्या हुआ कि ये हमारे पास एक पोलराइजर है और यहाँ पे एक एनालाइजर है. ओके, तो जो लाइट की इंटेंसिटी यहाँ मिल रही है ना, और यहाँ आई नॉट है, तो जो लाइट की इंटेंसिटी मिल रही है वो केवल आई नॉट अपॉन 10 है. दस ये जो है, यहाँ पे जो लाइट मिल रहा है वो सिर्फ 10% है इस आई नॉट का. 10% मतलब यही हुआ ना, अरे 10% का क्या मतलब हुआ? 10/100, तो 1/10 ही ना हुआ. 1/10 से मल्टीप्लाई कर पाओगे. ठीक है, तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि सिर्फ 10% मिल रहा है. अब एक बात बताओ, ये दोनों पोलराइजर और एनालाइजर और पोलराइजर, ये दोनों पैरेलल होते तो हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल रही है. मैक्सिमम मतलब क्या? आई नॉट मिलता है. लेकिन हमें मिल कितना रहा है? कम मिल रहा है, ओनली 10%. इसका मतलब ये है कि एनालाइजर को रोटेट किया गया है. तो पहले हम ये, हाँ, क्वेश्चन का हमें ये फाइंड आउट करना है कि एनालाइजर कुछ इस तरीके से रोटेट किया गया है कि जो इंटेंसिटी हमें मिल रही है वो इतनी है, केवल 10%. सो हमें ये फाइंड आउट करना है कि एनालाइजर को और कितना रोटेट किया जाए कि जो इंटेंसिटी है वो जीरो हो जाए. तो इंटेंसिटी जीरो कब होती है? जब एनालाइजर 90 डिग्री हो जाता है. मेलस लॉ से आई इक्वल टू आई नॉट कॉस स्क्वायर थीटा से जब थीटा 90 होगा तो जीरो हो जाएगा. तो हम पहले फाइंड आउट कर ले कि इतनी इंटेंसिटी लाने के लिए कितना वो मूव किया है, कितना एनालाइजर मूव हुआ. तो मेलस लॉ क्या कहता है? आई इज इक्वल टू आई नॉट कॉस स्क्वायर थीटा. आई इज वॉट? आई नॉट अपॉन 10. आई नॉट कैंसिल. सो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 1/√10. ठीक है, जिसकी वैल्यू शायद अप्रोक्स होती है, सॉरी, तो यहाँ से जो थीटा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? कॉस इनवर्स 1/√10, विच इज इक्वल टू 71.57 डिग्री. इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये एनालाइजर है वो ऑलरेडी इतना डिग्री मूव हो चुका है, तो हमें जीरो करने के लिए और कितना उसको घुमाना पड़ेगा? तो सिंपली रिक्वायर्ड एंगल कितना हो जाएगा? रिक्वायर्ड एंगल अल्फा मान लो कितना हो जाएगा? 90 में से इसको और माइनस कर दो, यही होगा ना, तो ये आ जाएगा 18.43 डिग्री. देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, नहीं समझ आता मैं समझा देता हूँ. इंटेंसिटी जो यहाँ पे मिल रही है हमें वो सिर्फ 10% है. इसका मतलब क्या हुआ कि जो एनालाइजर है ऑलरेडी कुछ रोटेटेड है, वो रोटेशन मैंने निकाल लिया इतना है, और उसको कितना रोटेट करना पड़ेगा? तो और कितना चाहिए? 90 डिग्री चाहिए ना, तभी तो जीरो मिलेगा. तो 90 डिग्री में से इतना ऑलरेडी रोटेट हो चुका है, तो बचा कितना? इतना, इतना और उसको रोटेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? जीरो इंटेंसिटी मिल जाएगी. सो दैट्स ऑल अबाउट द टुडेज लेक्चर. थैंक यू.